तिरंगा है, ये शान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है। नमस्कार दोस्तों, रुपेश बंसल आरबी लाइव मीडिया में आपका स्वागत कर रहा हूं। आज फाजिलका में लोक जागरण मंच द्वारा CAA के समर्थन में एक विशाल तिरंगा यात्रा निकाली जा रही है, जिसमें बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए हैं। फाजिलका के विभिन्न बाजारों में ये तिरंगा यात्रा निकाली गई है। इस तिरंगा यात्रा में पूर्व मंत्री सुरजीत कुमार जानी, अबोहर के विधायक अरुण नारंग सहित विभिन्न संगठनों के पदाधिकारी, सर्वहितकारी विद्या मंदिर के छात्र छात्राएं, अध्यापक, पूरा स्टाफ इस तिरंगा यात्रा में शामिल हुआ, जिसके द्वारा आज CAA का समर्थन किया गया। आपको लाइव कवरेज दिखा रहा हूं, बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा चैनल। अरमान तिरंगा है, अरमान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है। कफन से लाए आवाज तिरंगा है, ऐलान तिरंगा है, आवाज तिरंगा है, ऐलान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है, मेरी जान तिरंगा है। कसम है हमको अपना शीश कटा देंगे, अपना शीश कटा देंगे, कितना भी इस जिस्म में बाकी सारा लहू बहा देंगे, सारा लहू बहा देंगे, इसकी खातिर जो जानेंगे वो करके दिखला देंगे, अपनी धरती के आगे हम सारा गगन झुका देंगे, शान तिरंगा है।
ਅੱਜ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਤਿਰੰਗਾ ਯਾਤਰਾ CAA ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਬਿੱਲ, ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਕਾਨੂੰਨ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਪਾਰਲੀਆਮੈਂਟ ਦੁਆਰਾ, ਉਹਦੇ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਝੰਡਾ ਯਾਤਰਾ, ਤਿਰੰਗਾ ਯਾਤਰਾ ਨਿਕਾਲੀ ਗਈ, ਜੋ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਘਾਸ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਚੌਂਕ ਘੰਟਾ ਘਰ ਤੋਂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਰੋਡ ਤੋਂ ਗਾਂਧੀ ਨਗਰ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਸੀਂ DC ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗਿਆਪਨ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ, ਅਬੋਹਰ, ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਵੱਖ ਵੱਖ ਧਾਰਮਿਕ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਲਗਭਗ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ 10,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਕਿ ਤਿਰੰਗਾ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਮੁੱਖ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਦਾ ਮੁੱਖ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੁਆਰਾ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਇਸ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਲੈਂਦਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਤਾੜਿਤ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਰਨ ਲਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇੱਕ ਰਾਹਤ ਦੇਣ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੁਆਰਾ। ਇਹ ਵਿਰੋਧ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਰਥ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਾ ਅਭਾਵ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਗਰ ਲਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਦਾ, ਇਸ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਦੇ ਆਪਣੇ ਸਵਾਰਥ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਸ਼ ਬਹੁਤ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਦੰਗਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਵਿਗਾੜਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਸ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਰਗ ਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਏ ਸੀ ਜੀ ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮਾਜਿਕ ਅਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਤੋਂ, ਅਬੋਹਰ ਤੋਂ ਔਰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਤੋਂ ਔਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਲਾਦੂਕਾ ਤੋਂ, ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਔਰ ਖੁਈਆਂ ਸਰਵਰ ਤੋਂ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਗ ਲਿਆ। ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਿਟਾਇਰਡ IAS ਆਫਿਸਰ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਨੌਰਥ ਈਸਟ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਡਾਕਟਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ MA MBA PhD ਸਟੂਡੈਂਟ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਤੋਂ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੂਝਵਾਨ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਯਾਤਰਾ ਨਿਕਾਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, CAA ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, CAA ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਆਊਟ ਆਫ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਰਾਜ ਲੈ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਬੜੀ ਸਿੰਪਲ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਭਰਾ, ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਹਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਲਕਮ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 47 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੁਲਕ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਵੱਖਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੁਆਰਾ, ਉਹਦੇ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦੁਆਰਾ। ਅੱਜ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗਲਤੀ ਸੁਧਾਰਨ ਜਾ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਇਸ ਭੁਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਿਵਹਾਰ ਕਰੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਬਾਕੀਆਂ ਨਾਲ ਵਿਵਹਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਗਲਤੀ 'ਚ ਮਾਰ ਖਾਂਗੇ। ਉੱਥੇ ਇੰਨਾ ਅੱਤਿਆਚਾਰ ਹੋਇਆ ਕਿ 27% ਜੋ ਸਾਡੇ ਹਿੰਦੂ ਲੋਕ ਸੀ, ਸਿੱਖ ਲੋਕ ਸੀ, ਈਸਾਈ ਲੋਕ ਸੀ, ਉਹ ਅੱਜ 3% ਰਹਿ ਗਏ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਸ ਤਸ਼ੱਦਦ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ 70 ਸਾਲ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬਿੱਲ ਲਿਆਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਬਿੱਲ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੁਝ ਮੁਕਤੀ ਵਰਗ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੋ ਇੱਕ ਹੜਕੰਬ ਮਚਾਇਆ ਸੀ, ਉਸਨੂੰ ਨਿਊਟਰਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੀ ਨਾਲ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਰੈਲੀ ਕੱਢੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ CAA ਦੇ ਸਮਰਥਨ 'ਚ ਪੂਰਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਆ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਿਆ, ਇਹ ਸੰਵਿਧਾਨ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਇਹਦੇ ਵਿਰੋਧ 'ਚ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ, ਜਨਤਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ, ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਬੋਲ ਰਹੇ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੇ ਦਲਿਤ ਵੀਰ, ਸਿੱਖ, ਹਿੰਦੂ ਜਿਹੜੇ ਉੱਜੜ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਦੇਣਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਲੈਣ ਦਾ ਕੋਈ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਉੱਜੜ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰਤਾੜਨਾ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਾਗਰਿਕਤਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਣਾ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਣਾ, ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਣਾ ਵੀ ਇਹ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਤੋਂ ਦੇਖੋ, ਇੰਨਾ ਰੋਸ ਹੈ ਲੋਕਾਂ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਲਾਗੂ ਕਰੋ। ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਯੇ ਦੇਸ਼ ਮੇਂ ਨਾਗਰਿਕੋਂ ਕੋ
अपने जो प्रताड़ित हैं अफगानिस्तान में, बांग्लादेश में और पाकिस्तान के अंदर, उनको शरण देने का कानून है, ना कि लोगों को यहाँ से बाहर निकालने का कानून। कुछ देश विरोधी ताकतें जो हैं वो लोगों को बरगला कर, उनके दिमाग में जहर भरकर जो है देश विरोधी काम कर रहे हैं, उन लोगों के मुँह में ये जो आज की जो समर्थन रैली की है उनके मुँह पर तमाचा है। कि अगर वो विरोध के रूप में आ सकते हैं तो हम लोग समर्थन के ऊपर को लेकर भी जो है हम सड़कों पर उतर सकते हैं। और अपने जो भी पार्टी के जो नेता है, जो प्रधानमंत्री है इस देश के अंदर, केंद्र सरकार के अंदर, उनको मजबूत बनाने का काम जो है वो हम लोगों का एक दायित्व बनता है। हम लोग अगर हमारे बच्चे जब बाहर जाते हैं एक कागज के बिना भी वहाँ पर धरती पर, दूसरी धरती पर पैर नहीं रख सकते। सर ये भारत है, ये हिंदुस्तान है, लोगों के लिए धर्मशाला नहीं है। इनकी जो लोग यहाँ पे आकर विस्थापित होते हैं वो हमारे आने वाली जनरेशन का जो एक क्या कहते हैं ना, उनको जो मिलना चाहिए वो उनसे छीनते हैं। तो हम सबका एक कर्तव्य बनता है जो भी इस कानून को समझते हैं वो एक एक पर्सन को जाकर जागरूक करें, ताकि जो विरोधी ताकतें हैं उनके हौसले जो क्या हों, स्वस्थ हों। और ये कानून लाना देश के लिए बहुत जरूरी है। तिरंगा यात्रा कटी गई है, नागरिकता संशोधन विधेयक जरा आया है हाथ की कटी गई है। ये विधायक है जरा मैं दसना चाहवागा कि उन्होंने लोगों नागरिकता देन लगी है, इन्हों धर्म के आधार से प्रताड़ित करते भारत पाकिस्तान अफगानिस्तान से बांग्लादेश के क्या गया था, उन्होंने नागरिकता देन जरा कुछ संस्थावों वालों वक्रिया वक्रिया भ्रांतियां बुलाइया जा रही हैं वो बिल्कुल गलत है। ये सीए जरा देश हक से खिच है, इन्हे दूरकामी परिणाम आएंगे। धर्म के आधार से जो पाकिस्तान से भारत की वंड हुई थी तो मुसलमान जरा पाकिस्तान वाल लिया गया सी, और जोड़े साढ़े हिंदू भरा सिख भरा ईसाई फारसी फारसी उधर रह गया सी, उन्होंने धर्म के आधार से प्रताड़ित किया गया। इस करके साड़ी सरकार ने जोड़ा है सीए कानून लिया है, ये उन्होंने नागरिकता देने का कानून है। अध्यक्षता में हमने देश भर के अंदर और जिला फाजिलका के घास मंडी में अध्यक्षता के अंदर हमने घास मंडी के अंदर समर्थन में सभी को सपोर्ट किया है। सरकार के इस समर्थन में हम भागीदारी अपनी दिखा रहे हैं। समस्त भाजपा समस्त कार्यकर्ता सब देशवासी यहाँ पे मौजूद है। और ये जो इन्होंने राजनीति का मुद्दा बना दिया है सीए और सीएबी और आरसी एम को और एनआरएफ को, तो लोगों को ये हम दिखाना चाहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है और पाकिस्तानी या फिर मुस्लिम लोगों को कोई भी बाहर नहीं निकाल रहा है देश से। ये सबके हित में है और सभी युवा इसका समर्थन कर रहे हैं, सभी देशवासी इसका समर्थन कर रहे हैं और हम सब भी इस हक में, मैं एडवोकेट चौधरी सरकार मलेटिया पूरे भारतीय जनता पार्टी और संघ के साथ सीए का समर्थन कर रहे हैं। जो विरोध हो रहा है देश के बीच बड़े ही गलत प्रोपागेंडा लैके हो रहा है। सीए का जोड़ा सिटीजन अमेंडमेंट जोड़ा एक्ट है एक खास जोड़ा है एक खास जाति के विरुद्ध नहीं है, जो कि जोड़े हिंदू सिख ईसाई फारसी तीन देशों के प्रताड़ित हो रहे हैं धार्मिकता के तौर पर, उन्होंने वापस हिंदुस्तान के शरण देने के लिए नागरिकता देने लिए जोड़ा साढ़े प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कानून पास किया है, बिल्कुल सही कानून पास किया है। सारों मेरे भारतवासियों अपील है कि जो पंजाब सरकार कह रही है कि पंजाब सीए लागू नहीं होएगा, सारे मिलकर इनका विरोध करो, सारे पंजाब सीए लागू करो जो कि उन्होंने अपना हक मिल सके। जय भारत माता की जय। आज हमारे फाजिलका पूरे जिले से कार्यकर्ता आए थे और लोक जागरण मंच के बैनर के नीचे हमने सीए के समर्थन में आज एसडीएम खड़क साहब को एक विज्ञापन सौंपा है कि पंजाब के अंदर जो सीए है वो लागू किए जाए। किस तरह की यात्रा रही आज जो निकाली गई? यात्रा जी भारत माँ के जयकारों के साथ घूमते हुए हमने पूरे बाजार के अंदर यहाँ पर डीसी दफ्तर पहुँचे हैं और हमारा जगह जगह पर लोगों ने फूलों के साथ स्वागत किया है, भारत माता के जयकारे लगाए और सीए के समर्थन के अंदर पूरी भीड़ जो आप देख सकते हैं हजारों की तादाद में उमड़ी है। और जो ये देश विरोधी ताकतें हैं जो इसका विरोध कर रही हैं उनको एक कड़ा जवाब मिला है, इसका तीखा जवाब मिला है कि पूरा भारत जो है सीए के समर्थन में आकर खड़ा हो चुका है और ये जो लागू है ये देश के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। फाजिलका के विभिन्न बाजारों में ये तिरंगा यात्रा निकाली गई है। अब डीसी कॉम्प्लेक्स में प्रशासन को एक ज्ञापन सौंपा जाएगा। आपको लाइव कवरेज दिखा रहा हूँ, बने रहे मेरे साथ, देखते रहे हमारा चैनल।
अपना शीश कटा देंगे, अपना शीश कटा देंगे, कितना भी इस जिस्म में बाकी सारा लहू बहा देंगे, सारा लहू बहा देंगे, इसकी खातिर गोता देंगे, वो करके दिखला देंगे, अपनी धरती के आगे हम सारा गगन झुका देंगे।